नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सिखाएंगे मच्छी कैसे पकड़ते हैं। मच्छी कहते हैं या मछली कहते हैं, वह कैसे पकड़ते हैं। सबसे पहले मच्छी को पकड़ने के लिए उसके लिए चारा बनाना पड़ता है। आइए पहले चारा बनाना सीखते हैं। ये जो है ना, ये साइंस को सांपा बोलते हैं और ये उसको अंग्रेजी में मेरे ख्याल से अर्थवर्म बोलते हैं। ये ज़मीन को जरखेज करता है और ये इंसान दोस्त। अब जो ये अब हम मच्छी पकड़ गई और फिर शिकार पे जाए गई और चोरी की मच्छी पकड़ गई। चलो, ये जो हम शॉप पे ले आए थे उसको किस तरह से मच्छी बाहर निकालेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं ना बाबा, ये है कुंडी। हिंदी में इसको कुंडी कहते हैं। बाबा कैमरा में इधर देखो ना, हिंदी में इसको कुंडी बोलते हैं, उर्दू में लाइक क्या बोलते हैं, अंग्रेजी में इसको हुक बोलते हैं। अभी ये मछली की डिश तैयार कर रहे हैं हम। यहाँ से एक सोपा कटेंगे। चलो, इसके नसीब में मौत आ चुकी है। बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर बोल के हम इसमें फंसाएंगे। ये बड़ा वो लुब्रिकेंट है, हिंदी में इसको लिगा बोलते हैं। हाय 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 हाय। पापलेट है और ऐसे गुलफाम एकदम भरा। ये है आज का शिकार हमारा भाई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो दूसरी वीडियोस भी देखिएगा और मुझे लाइक भी कीजिएगा।